ओके जी ठीक है, वालेकुम सलाम। लेट्स बिगिन आवर टुडे सेशन नाउ। ربش رحلي صدري ويسر لي امري محلول عقده من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني انفعني وزدني علما। We are still on the fiqh of salah. So yesterday where we stopped was the arkans, the pillars, the wajibats. I will start again today from the preconditions, because humne kaha end kiya tha, the preconditions of salah, the preconditions of salah, which is the cleanliness of the body, clothes and place of prayer. Aur humne iski references bhi discuss ki thi, purity of the body. Verily they are being punished, but they are not being punished for anything major. As for one of them, he used not to avoid soiling himself with urine. As for other, he used to spread tales, that is gossip and rumors. This is from Bukhari and Muslim. For purity of clothes, it is from Surah Al-Mudassir, which is Surah number 74, verse 4, and purify your clothes. And for purity of place of worship, and purify my house for those doing tawaf, bowing and prostrating. This is from Surah Al-Hajj, which is Surah number 22, verse 26. The whole earth has been made a place of prayer and purification for me. So whatever one of my ummah comes upon the time of prayer, let him pray. Yani puri hum logon ko jo hai ye sirf taharat ka khayal aur thode bahut jo preconditions hai uska khayal rakhna hai. Waise puri earth jo hai hamare liye prayer ke liye valid bana di gayi hai. Theek hai? So one more precondition of salah is an-niyyah, the intentions for salah. Verily, actions are by intentions, as per the hadith of Bukhari, and then facing the direction of Qibla. Even that is important. As per Surah Al-Baqarah, verse number 150, and wherever you go, turn your face towards the Masjid Al-Haram. Wherever you are, turn your face towards it. So, ye ho gaya in regards to Qibla. Now, what are the arkans for salah? Arkans are the pillars. Okay, isko express karne ke liye better I'm going to recite a hadith from Bukhari, hadith number 724, where Abu Huraira radiallahu anhu narrated, Allah's apostle entered the mosque and a person followed him. The man prayed and went to the prophet and greeted him. The Prophet sallallahu alaihi wasallam returned the greeting and said to him, go back and pray, for you have not prayed. The man went back, prayed in the same way as before. Didi ke saath mein namaz padh le ja. Mama, aisa hi light khuli rakho. Okay, kindly mute your mics. Be sure that you mute your mics. Okay, he asked him to go back and pray. The man did the same thing and came back again. Okay. Please okay. Mute your mics. All right. So the man went back and he came back again. Then again Prophet said, go back and pray, for you have not prayed. This happened thrice. The man said, by him who sent you with the truth, I cannot offer the prayer in a better way than this. Please teach me how to pray. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, when you stand for prayer, say takbir and then recite from the Holy Quran of what you know by heart, and then bow till you feel at ease. Then raise your hand, then raise your head and stand up straight. Then prostrate till you feel at ease during your prostration. Then sit with calmness till you feel at ease. Do not hurry and do the same in all your prayers. यानी इस हदीस में बताया गया है कि जो ट्रैंक्विलिटी एंड पीस की जरूरत है कि हर एक पोस्चर राइट फ्रॉम स्टैंडिंग टू बोइंग, जब आप रुकू में जाएं तो बिल्कुल फ्लैटन होना है, उसके बाद सुजूद में जाएं बिल्कुल आपके साथ अज्जा जो टच होने हैं वो होना है, आप जो कलिमात बोल रहे हैं बिल्कुल सुकून से क्लियरली अच्छे मखारिज से बोलें, तो ये दीज आर असेंशियल अरकान। यानी प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम didn't ask that person ke aapne jaldi jaldi padh li hai, to he went and he told him thrice to repeat it.
यानी इट वॉज नॉट डन करेक्टली विच मीन्स देर इज अ लेसन फॉर अस दैट वी हैव टू टेक केयर ऑफ अवर पॉस्चर एंड हाउ वी हर एक पॉस्चर के साथ हमें जस्टिस करना है. सो वी विल अगेन डिस्कस इन डिटेल वॉट आर द अरकान्स ऑफ सला. So these pillars are absolutely essential. A Muslim is not excused from any of them except by inability. यानी अगर किसी posture या किसी अरकान के लिए कोई inability है genuine वाली तो it is excused. Otherwise, definitely it is important, essential, without which your salah will not be complete. Whoever misses a pillar intentionally or forgetfully or adds a pillar intentionally, then his prayer is invalid. यानी ये पिलर्स में अगर कुछ कमी पेशी होती है, कोई एडिशन, कुछ सब्ट्रैक्शन, कुछ इंटेंशनल, कुछ अनइंटेंशनल भूल जाए बंदा तो द प्रेयर इज इनवैलिड. स्टैंडिंग अप, इफ वन इज एबल ड्यू टू द स्टेटमेंट ऑफ अल्लाह अज़्ज़ा जल दैट स्टैंड इन प्रेयर फॉर अल्लाह अटेंटिवली फ्रॉम सूरत अल बकरा सूरह नंबर 2 वर्स नंबर 238. देन तकबीरतुल इहराम ड्यू टू द हदीथ द की टू प्रेयर इज प्यूरिफिकेशन. It starts is the takbir and its ending is the taslim. This is in Ahmad and Abu Dawood. Then reciting Surah Fatiha. Due to the statement of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, there is no prayer for the one who does not recite the opening chapter of the book. Yani Surah Al-Fatiha is very, very important. It is from Bukhari and Muslim's hadith. Then bowing down, ruku. Then standing up from bowing. यानी रेजिंग अप फ्रॉम द रुकू. देन गोइंग फॉर सुजूद. सुजूद में आपके 7 पार्ट्स जो है वो टच होने. अब ये 7 पार्ट्स कौन कौन से हैं? ये आपके फोरहेड और नोज. ओके, फोरहेड एंड नोज आर काउंटेड एज वन पार्ट बिकॉज दे आर अ पार्ट ऑफ योर फेस, वन फेस. टू हैंड्स, टू नीज एंड टू फीट. तो ये हो गए 2, 2, 6 और 1, 7. देन सिटिंग अप बिटवीन द प्रोस्ट्रेशन. 2 सुजूद के बीच में जो ब्रेक है वो सिटिंग भी इज वेरी इंपॉर्टेंट. एंड देन द फाइनल सिटिंग, दिस इज अ मैटर ऑफ कंप्लीट कंसेंसस. एंड देन द फाइनल तशहुद एज इन द हदीथ वेयर द प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड टॉट इब्न मसूद टू से इट इन द प्रेयर. यानी प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टॉट इब्न मसूद के दिस इज द पोजीशन ऑफ फाइनल तशहुद एंड इट इज अ पिलर ऑफ द सला. द फर्स्ट तस्लीम, द पिलर इज ओनली अप टू अस्सलाम अलैकुम. As for the rest of it, wa rahmatullah and the second taslim, those are sunnah. So, yani the pillar jo hai wo assalamu alaikum tak ke hai aur wa rahmatullah jo hai wo it is under the sunnah category. Praying in order recorded from the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani jo tarteeb hai us tarteeb mein hi hona hai. You cannot mix. यानी अगर मैं आज बोलूं कि मैं पहले सुजूद करूंगी और बाद में रुकू करूंगी और बाद में अपना तकबीर करूंगी, not possible. You have to follow the chronological order. Same like जैसे हमने वुदू में भी देखा था कि वुदू की condition थी कि you have to follow the order. Same way for the salah positions also. And then the final thing is possessing tranquility and calmness during prayer. यानी एकदम सकीनत के साथ, सुकून से, खुशू से, खुजू से, बिल्कुल आराम से, हर एक पॉस्चर के साथ जस्टिस करते हुए अपने अपनी सलाह कंप्लीट करनी है. भले वो फिर वो छोटी सी छोटी सलाह हो, नफली हो, सुन्ना हो, बट ट्राई टू मेंटेन ऑल दिस. देन उसके बाद दिस इज योर पिलर्स. नाउ पिलर्स जो होते हैं वो अरकान्स होते हैं, राइट. ऑब्लिगेटरी एक्शंस आर वाजिबात. ये हमने कल डिस्कस किया था कि डिफरेंट डिफरेंट चीजें होती हैं. एक होते हैं अरकान एंड पिलर, जिसके बगैर बिल्कुल इनवैलिड हो जाती है वो एक्शन. फिर उसके बाद आता है ऑब्लिगेटरी एक्शंस व्हिच इज वाजिबात. फिर उसके बाद आता है सुन्ना व्हिच इज मुस्तहब. ठीक है, तो वी शुड नो एग्जैक्टली कि कौन सा पिलर है, कौन सा वाजिब है और कौन सा मुस्तहब है. सो अभी हमने पिलर्स डिस्कस किया. लेट्स कम टू द ऑब्लिगेटरी एक्शंस व्हिच इज वाजिबात. ओके, these are the actions in the prayer that if one omits any one of them intentionally, one's prayer is invalid. yani agar aapne jaan boojh kar agar isme se koi action ko miss kiya, okay, to invalid hai prayer. but if one misses it forgetfully during the prayer or a little after, then one has to offer the prostrations of forgetfulness. yani sajda-e-sahu jo hai
अगर आपने जान अनइंटेंशनली भूलने की वजह से या किसी डाइवर्जन की वजह से आप भूल गए तो हाउ डू यू कॉम्पनसेट दैट विद सजदा सहू। अब इसमें कौन कौन से पॉइंट्स हैं? ट्रांजिशनल तकबीर यानी इन बिटवीन में जो तकबीर होती है, सप्लीकेशंस इन बोइंग एंड प्रोस्ट्रेशन। ओके, सप्लीकेशन व्हेन गेटिंग अप फ्रॉम द बोइंग, सिटिंग डाउन एंड रिसाइटिंग द फर्स्ट तशहुद आफ्टर द फर्स्ट टू रका, दैट इज लाइक फोर रकाज में जो हम बीच में हाफ तशहुद करते हैं, इन दोहर असर मगरिब निशा, एंड सेइंग द प्रेयर्स फॉर द प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम विच इज लाइक सलवात जो हम दुरूद पढ़ते हैं। सो दिस ऑल गोज अंडर द एक्ट ऑफ ऑब्लिगेटरी एक्शंस। आई रिपीट अगेन, ट्रांजिशनल तकबीर विच हैपेंस इन बिटवीन, सप्लीकेशंस इन बोइंग एंड प्रोस्ट्रेशन, सप्लीकेशन व्हेन गेटिंग अप फ्रॉम बोइंग, सिटिंग डाउन एंड रिसाइटिंग द फर्स्ट तशहुद आफ्टर द फर्स्ट टू रकाज ऑफ दुहर असर मगरिब इशा। ऑलराइट, एंड दरूद के लिए देयर आर मिक्स्ड ओपिनियंस। Some humble scholars says it is wajib and majority says it's non-obligatory. Somebody's got any question there? Ji, yeah. I'm so sorry. वो जो आप बोल रहे थे ना वाजिबात के सारे points, मैं actually लिख रही थी तो I missed many of it. Don't worry. मैं इंशाल्लाह group में डालूंगी इसकी notes. अभी आप मुझे सिर्फ पूरा focus करें तो much better है. Okay. Okay, yani you can write the summary but whatever you miss, number one, I will share the audio, theek hai? To usme aap catch up kar lenge because I repeat the points, jahan pe jo important points hai, I repeat. Secondly, I will also put lot of text, so you can refer to anything. Aur iske bawajood agar kuch miss ho jata hai, to personally you will PM. But right now we will continue the flow because ye salat ke chapter mein bahut kuch cover karne ke liye and I want ke aapko yani सुनने से फोकस आपका पूरा अच्छी तरह से हो तो दैट विल बी मच बेटर बिकॉज अंडरस्टैंडिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट राइट नाउ। ऑलराइट, सही बात, ठीक है, ओके, फोकस अगेन। ओके सो दीज आर द वाजिबात एक्शंस। नाउ वी विल डिस्कस फ्यू सुन्ना एक्शंस, द सुन्ना एक्शंस ऑफ सला। नंबर वन इज प्लेसिंग अ सूत्रा विच इज अ बैरियर इन फ्रंट बिटवीन द पर्सन प्रेइंग एंड द क़िबला। दिस इज अ सुन्ना एक्ट। हाँ, that you should have a sutra. Ab uski height kitni honi hai, they say it is like something like the back of a sitting camel, utni uski height honi chahiye, but again I will put the uska jo sutra kaise hona chahiye, kitna hona chahiye, uski jo details inshallah I will put. I think I should note down, or if one of you Jafarin, can you do me a favor, just note down this what all things I'm supposed to send and then mujhe personally bhejo to main usko details bhejti jaungi. So just write there that I'm supposed to give you the detail of the sutra. Huh? Then raising the hands on saying the takbir. Hello? Yes, I was lost in between. Please remove. Alva. Ji, abhi aa rahi hai. Kitna hai total? Lekin ye kima bhi bahut hai na? Haan, wo aur abhi aa raha hai. Lekin maine socha ki kaise aa raha hai. Hello? Yes, please mute your mics, guys. ओके, आप लोगों ने लास्ट क्या सुना? कोई एक बंदा मुझे प्रॉम्प्ट कर दे, व्हाट वाज द लास्ट थिंग यू हर्ड? यस, आई कांट हियर, सॉरी, सूत्रा, अबाउट द सूत्रा, वी स्पोक अबाउट द सूत्रा। ओके, द सूत्रा इंशाल्लाह उसकी जो डिटेल है ना, आई विल पुट इट इन द ग्रुप। हाँ, यू कैन म्यूट योर माइक्स नाउ अगेन प्लीज। ओके, इन रिगार्ड्स टू द सुन्ना एक्ट्स कम्स द Raising the hands on saying takbir. Abhi idhar mixed opinions hai. According to Imams Abu Hanifa and Malik, only raise the hands for the opening takbir. Yani takbiratul ihram ke liye hi sirf upar le jana hai. But Imam Shafi and Ahmad says that you have to raise the hands. Theek hai? At the opening of the salah, before bowing for ruku, after rising up from ruku, and after finishing the tashahud. To ye इमाम शाफी और अहमद की ओपिनियन है। एंड इमाम्स अबू हनीफा एंड मलिक की क्या ओपिनियन है? ओनली रेज द हैंड्स फॉर द ओपनिंग तकबीर। तो ये मिक्स्ड ओपिनियन है। बाद में फोल्डिंग द राइट हैंड ऑन द लेफ्ट हैंड, जो हमारी पोजीशन होती है ना, ये जो हमारी ब्रेस्ट की जो बोन है जस्ट अबाउ द सोलर प्लेक्सस रिब्स के पास, दैट इज द प्लेस। अब इसके अंदर भी डिफरेंट ओपिनियन है, बट द मोस्ट कॉमन एंड द कंसेंसस वाली अपर वाली है पोजिशन, बोथ फॉर मेल एंड फीमेल। हाँ, फोल्डिंग द राइट हैंड ऑन द लेफ्ट हैंड। उसके बाद अगर आपको चाहिए तो आई कैन वेरी क्लोजली सेंड दैट पोजिशन ऑल्सो ऑफ द हैंड्स।
I will write down. I will inshallah share it in the group. Looking down towards the spot of one's prostration. And even if जब आप रकात आपने बांधी है, आपकी नजर जो है वो आपके सुजूद वाले पॉइंट पर ही रहेगी. You are focusing on that point only. Commencing the salah with the prescribed dua and then saying Ameen. Okay, and then spreading the between the feet in the standing position. I mean, I'm sure आप लोगों को ये पता होगा in regards to the congregation prayer में पैर से पैर join होने चाहिए, कंधों से कंधे जुड़ने चाहिए. There is a hadith which says if you have khala in between, gaps in between, तो उधर से शैतान की entry होती है. Secondly, बहुत बड़ा अजर है उन लोगों के लिए जो saf पूरी complete करते हैं. ठीक है, उसकी related hadith बहुत सारी हैं. I'm sure you guys are aware of that. तो हमेशा जो है when you are in congregation, make sure that you complete the saf. Okay, कोई खला बीच में नहीं रहना चाहिए, एक तरतीब के साथ, तरीके के साथ we have to do it. उसमें बहुत अजर रहता है. Then reciting surah al-fatiha, reciting the dua between the sujoods, two sujoods. And there are few अभी जो पॉइंट्स ऑफ सुन्ना मैं अभी रिलेट करूंगी वो जो है ना उसके अंदर बहुत सारी मिक्स्ड ओपिनियंस है. एंड देर आर रेफरेंसेज फ्रॉम द हदीथ. So instead of reading the hadith, I will just give you the references and you can check it out. Like the questions, there are around 4 points that I'm talking about, jahan par mixed opinions hai. Jaise for example, should a person recite Bismillah aloud or not? So there are arguments from Sahih Muslim. And then should a follower recite loudly behind the Imam in Jama? Should the follower read Fatiha in Jama? तो ये वाले जो चीजें हैं इसमें बहुत सारी आर्ग्यूमेंट्स हैं, मिक्स्ड ओपिनियंस हैं. तो वो रेफरेंसेस के लिहाज से आई विल गिव यू द नंबर. इंशाल्लाह यू कैन चेक इट एंड देन वी कैन एस्टैब्लिश द मोस्ट कॉमन एंड प्रेफर्ड मेथड. ठीक है, सो आई एम राइटिंग हियर. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूज्ड टू रेज हिज हैंड्स बिफोर एंड आफ्टर रुकू. कंपेनियंस नरेटेड इन फेवर ऑफ विच 10 आर प्रॉमिस्ड जन्ना. Which means you have to raise your hands before and after ruku. तो ये सबसे sound वाला method है. ठीक है, यानी आप समझे कब जब आप ruku में जाते हैं फिर आप ऊपर आ रहे हैं, उस time की raising of hands की बात हो रही है. तो it is preferred because जो sahabas हैं जिनकी काफी authentic narrations होती है, they all of them 10 के 10 have agreed for that. Then dua after standing up from ruku, how to go for prostration. आपको वो पैरों की भी जो हम तशहुद में बैठते हैं, हाफ द वे तशहुद की जो पोजीशन होती है, उसके बाद वो रिलैक्स पोजीशन होती है, वो सारी पोजीशंस जो है ना तशहुद की, आई विल इंशाअल्लाह पुट द फोटोग्राफ्स इन द ग्रुप. व्हाट टू डू इन द स्टेट ऑफ प्रोस्ट्रेशन, दिकर एंड द वे टू प्रोस्ट्रेट, ये भी हम डालेंगे. व्हाट टू डू व्हेन सिटिंग बिटवीन टू प्रोस्ट्रेशंस, देयर आर दुआज. Where to place your hand and what to do with the finger in the tashahud. Abhi isme bhi kafi mixed opinion hai. Ek kehte hain just one time you will raise for ashhadu allah and then keep it down. There is another opinion which says aap upar ashhadu allah ke liye upar finger rakhenge and you will continuously keep it up. Then there is another which flickers, yani wo dheere dheere aap tapping karne shuru karenge and till the taslim you will be flickering that finger. और आपकी नजर जो है फिर अभी शिफ्ट होके फ्रॉम द पॉइंट ऑफ सुजूद टू द फिंगर आ जाएगी, द इंडेक्स फिंगर आई एम टॉकिंग अबाउट. तो द मोस्ट प्रिफर्ड वाला जो है वो मूविंग योर फिंगर फ्रॉम अशहदु अल्लाह टिल द तस्लीम वाला है. ठीक है, देन आफ्टर दैट, यानी प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेजरली यूज्ड टू कीप दिस इंडेक्स फिंगर पॉइंटेड throughout the tashahud and used to flicker. Ek aur ek narration mein aata hai ke when we are flickering this finger, index finger, it is as if shaitan ko, it hits the shaitan like a iron rod hitting him. So ye bhi ek supporting narration hai. So dua after tashahud, not necessarily dua Ibrahim, but it is a sunnah. Again, blessings on the prophet, you have to send blessings on the prophet, which is salawat of course, and darood. And then you can supplicate as much as you want in your tashahud before taslim. Abhi wo kaun si duaen hain? The most preferred duas are from Quranic duas, all the duas that starts with Rabbana, and the masnoon dua, all the duas with Allahumma and whatever. Like aapke paas jo bhi masnoon duaen hongi,
इसमें ना बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, जैसे कि सुजूद के वक्त भी वी आर अलाउड टू डू सर्टेन दुआज एंड तशहुद में भी वी आर अलाउड टू डू सर्टेन दुआज. अब हम अपनी लैंग्वेज में बोलेंगे या कौन सी बोलेंगे, तो द मोस्ट प्रिफर्ड एंड द सेफेस्ट इज कुरानिक दुआज एंड मसनून दुआज ड्यूरिंग तशहुद. एंड इन सुजूद यू कैन डू मसनून दुआ. सो इज दैट क्लियर? यानी सुजूद के दौरान सुभान रब्बिल आला आपने पढ़ लिया, इस्तिगफार आपने कर लिया, फिर आप कुछ सेट ऑफ दुआज रखें अपनी हैंडी, मसनून दुआज, एंड देन मेक दैट दुआ व्हाइल यू आर इन सुजूद. एंड तशहुद में देन मेक एज मच एज यू वांट, इंक्लूड द कुरानिक, इंक्लूड द मसनून, देयर आर मेनी दुआज. छोटी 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 दुआएं बाय हार्ट करें इस रमदान में, मेक दिस अ हैबिट एंड प्रैक्टिस, एंड एज पर योर रिक्वायरमेंट, एज पर योर नीड, मेक द दुआ ड्यूरिंग तशहुद. एंड दिस इज द रीजन वाई हम लोगों को सलाह के बाद बैठ के हाथ रेज करके दुआ करने की जरूरत नहीं है, बिकॉज हमारी जो सलाह के दौरान की जो दुआएं हैं दैट इज सफिशियंट, बिकॉज सलाह इटसेल्फ इज अ दुआ, इट्स एन इबादा, राइट? एंड इस पोजीशंस में जब हम करते हैं वी आर वेरी क्लोज टू अल्लाह, व्हेन वी आर मेकिंग अ दुआ व्हाइल इन सुजूद वी आर वेरी क्लोज टू अल्लाह. सो इसका आप फायदा उठाएं, इसमें यह होगा कि आप यू विल टेक मोर टाइम एंड यू विल बी मोर पीसफुल एंड यू विल बी मोर क्लोजर टू अल्लाह, देन उसका इफेक्टिवनेस आप देखेंगे इंशाल्लाह, कि यू विल फील इन योर हार्ट दैट अल्हम्दुलिल्लाह एक फुल फ्लेज्ड सलाह आपकी हुई है. एंड मेक श्योर आई की पोजीशंस ना, समटाइम्स पीपल लुक अप, यानी सलाह के दौरान रकात बांधी हुई और उनकी जो नेक है वो ऊपर जा रही है और वो ऊपर देख रहे हैं, इट इज नॉट अलाउड. देयर इज अ सपोर्टिंग हदीस फॉर दैट, इट इज एब्सोल्युटली नॉट अलाउड. ना राइट लेफ्ट, मिनिमल रखना है अपना एक्शंस भी, यानी बहुत ज्यादा मूवमेंट्स, एक्स्ट्रा मूवमेंट्स की कोई जरूरत नहीं है. सो द बेसिक थिंग्स दैट आई एम टॉकिंग इज के कीप योर फोकस ऑन योर सलाह. ओके, तो ये हो रहे हमारे सुन्ना एक्ट्स. अभी विल टॉक अबाउट द मकरू एक्ट्स ऑफ सलाह, अबोमिनेबल एक्ट्स ऑफ सलाह. टू ओमिट वन ऑफ द वाजिबात इंटेंशनली, यानी अभी जो वाजिबात हमने पहले डिस्कस किए वो वाजिबात को अगर हमने जानबूझकर ओमिट किया तो मकरू. मूविंग विदाउट एनी एक्सक्यूजेबल रीजन, यानी विदाउट एनी वैलिड रीजन मूवमेंट अगर आपने की तो गया. जैसे मैंने कहा कि नजरें ऊपर नहीं होनी चाहिए, उसी तरह से आंखें बंद भी नहीं होनी चाहिए, इवन दैट इज मकरू. यू शुड नॉट क्लोज योर आईज व्हाइल यू आर प्रेइंग. टू लुक अवे फ्रॉम द स्पॉट ऑफ वन्स प्रोस्ट्रेशन, यानी नजरें इधर उधर उधर करने की जरूरत नहीं, आपका फोकस, आपकी नजर आपके सुजूद वाले पॉइंट पे होगी. उसके बाद अगर आपको बाथरूम जाने की हाजत हो रही है और आप उसको रोक कर जब आप नमाज पढ़ रहे हैं आपका खुशू नहीं रहेगा, ओके, दैट इज वन ऑफ द मकरू एक्ट्स. उसके बाद योनिंग, योनिंग ज्यादा आ रही है, यू हैव टू सप्रेस योर योन, एंड इफ यू योन टू मच एंड वेरी वाइड एंड ओपन एंड लाउड दैट इज मकरू. टू स्प्रेड द फोर आर्म्स ऑन द ग्राउंड, यानी जब आप सुजूद में जाते हैं सो देयर इज अ पर्टिकुलर पोजिशन, Elbows should not touch the ground. उसके लिए एक supporting हदीस है कि Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ने यानी बहुत straight words में कहा है कि dog वाली position, कुत्ते वाली position बिछ के नहीं पढ़ना है. You have to just place your palms, जो seven आपके अज़ा होने हैं जा वो touch होने ground में, तो उसमें palms का जिक्र है, elbows का नहीं. But many of us people who come from India and Pakistan, हम लोगों को कहा जाता था कि औरतें जो हैं वो बिछ के और नीचे ज्यादा जमीन को अटैच होके नमाज सुजूद करना चाहिए. तो उस चक्कर में हम लोगों को सिखाया गया था कि एल्बो भी नीचे और अपने बट्स भी नीचे और बिल्कुल चिपक के सुजूद करना है. बाय द वे दैट इज ममनू, बिकॉज आदमी और औरत की सलाह एक ही जैसी है. और पर्टिकुलर ये पोजीशन के लिए प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूज्ड वेरी स्ट्रॉन्ग वर्ड्स लाइक कुत्ते वाली पोजीशन नहीं यूज करनी है, तो लेट्स अवॉइड दैट. और अगर आप किसी को देखो, बिकॉज कई बार हम लोग जब मोस्टली व्हेन वी गो फॉर उमरा एंड स्टफ वी सी पीपल डूइंग इट, जिनको नहीं पता होता, वेरी पोलाइटली वेरी नाइसली आप एक्सप्लेन करें, इफ दे अंडरस्टैंड वेल एंड फाइन, इफ नॉट एटलीस्ट यू डिड योर जॉब. तो अगेन ज्यादा फोर आर्म्स को स्प्रेड भी नहीं करना है और एकदम बिछ के भी नहीं पढ़ना है. एंड देन टू वेयर क्लोथ्स अनटाइडली, इसके बारे में हमने पहले भी डिस्कस किया था कि ट्राई टू बी इन अ प्रेजेंटेबल गुड तहारा वाली पोजिशन में आए इन रिगार्ड्स टू योर क्लोथ. लेकिन अगर आप जान बूझ कर अनटाइडली और एकदम अनकेप्ट हालत में पढ़ते हैं तो दैट इज वन ऑफ द मकरू एक्शंस. टू वेयर क्लोथ्स दैट कैरी डिस्ट्रैक्टिव डिजाइन और इमेजेस, यानी यू नो एनिमेट ऑब्जेक्ट्स की या कोई साइंस एंड सिम्बल्स की, या कोई ऐसी कपड़े पहनना जिसमें यानी डिस्ट्रैक्टिव इमेजेस हो,
दैट इज ऑल्सो पार्ट ऑफ मकरू एक्शन. देन टू वेयर वेरी टाइट क्लोथ्स, ठीक है, जिसमें से आपकी शेप नजर आ रही है, या जब सुजूद में जा रहे हैं तो पेट नंगा हो रहा है, आई मीन ऑल दैट विल नॉट बी एक्सेप्टेबल. सो राइट काइंड ऑफ ड्रेस कोड हैज टू बी मेंटेन, एंड देन इफ इट इज नॉट डन देन फिर वो मकरू की कैटेगरी में चली जाती है. ओके, व्हाट आर द मुबाह व्हिच इज परमिसिबल एक्ट्स ऑफ सला, एक्ट्स दैट डू नॉट नलीफाई द सला एंड डू नॉट लेसन द अवार्ड, यानी ऐसे एक्ट्स जो आपकी सला को नलीफाई भी नहीं करते हैं और आपके अजर को कम भी नहीं करते हैं, व्हाट आर दीज? To pray behind a human who is praying or sitting down. यानी कोई अगर लाइन जमात लगी हुई है, आप उनके पीछे पढ़ रहे हो, that's all right. To move and take action in order to remove an imminent harm. I mean, there is a hadith which says कि you can kill a scorpion and a snake while you are in a salah because that is a danger, pose danger है. For example, sometimes ऐसे भी सवाल आते हैं कि हमारे छोटे बच्चे हैं और उसके बाद क्या कहते हैं उसको कि अगर वो समझो फॉर एग्जांपल कुछ गर्म चीज को या उसको पकड़ रहा है तो क्या हम अपनी सलाह को ब्रेक करके उसको उठा सकते हैं? यस, इफ नीड बी, इफ देयर इज अ हार्म देन डेफिनेटली यू हैव टू टेक एक्शन. दीन हमारा बहुत फ्लेक्सिबल, बहुत कहते हैं ना हम ह्यूमन फ्रेंडली है, सो अनअवेयरनेस की वजह से कोई नुकसान नहीं झेलने. To assist the imam if he makes a mistake. यानि आपको पता है कई बार अगर इमाम कुछ गफलत में आ जाते हैं या उनकी कोई लाइन कीरत के दौरान कोई मिस हो जाती है तो उनको वो कोई लुकमा पीछे से देता है, that is a mubah action. To respond to the salam by raising the hand, ये actually थोड़ा सा controversial है, I will still check this and I'll get back to you on that. Then to respond to a caller by a sign. यानि कई बार कोई ऐसे actions होते हैं, जैसे males के लिए ऐसा होता है कि if during the salah they have to intimate कुछ, अगर उनको साइंस देने हैं या कुछ बीच में उनको बोलना है कि कुछ गड़बड़ हो गई है या ऐसा कुछ है तो वो लोग क्या करते हैं, सुभान अल्लाह लाउडली बोलते हैं. और औरतों के लिए ऐसा होता है कि वो क्लैप करके अटेंशन ग्रैब करेंगी. तो दीज आर द थिंग्स व्हाइल यू आर इन द सला, हाउ कैन यू इंटीमेट समबडी या सम सिचुएशन. ठीक है, सो व्हाट आर द मैनर्स, अभी हम आ जाएंगे आदाब की तरफ, द एटिकेट्स. ओके, is there a question anywhere? हाँ जी, किसका माइक ऑन है? All right. What are the manners of walking to prayer? अब हमारे mannerism and etiquettes की तरफ चलते हुए, we will see what does the hadith has to talk about. How do you walk towards the masjid? One of the greatest acts of worship is walking to the prayer. Verily, if one of you does his wudu properly and comes to the mosque desiring nothing except the prayer, then he does not take a single step except that by it Allah will raise him up one level and remove a sin from him until he enters the mosque. Yani jis kisi ne samjho wudu ekdam achhi tarah se kiya hai and wo ghar se nikal pada hai masjid ki taraf, uski niyat sirf बाजमात नमाज पढ़ने के लिए, विद एवरी स्टेप दैट ही टेक्स अल्लाह विल रेज हिज दरजात एंड देन रिमूव वन सिन फ्रॉम हिम अंटिल ही एंटर्स द मस्जिद. एंड एटिकेट्स ऑफ वॉकिंग, इफ यू हियर द इकामा देन वॉक टू द प्रेयर इन पीस एंड ट्रैंक्विलिटी. यानी भाग कर अगर इकामा चल रही है और आप दौड़ के भाग रहे हो, नॉट अलाउड, डू नॉट हरी, वट एवर यू आर एबल टू कैच प्रे इट एंड वट एवर यू मिस देन कंप्लीट इट. इट इज फ्रॉम बुखारी एंड मुस्लिम एंड इवन द प्रीवियस हदीस इज फ्रॉम बुखारी एंड मुस्लिम. नाउ आराम से, तहमुल से, सुकून से, ऐसे नहीं कि भागते दौड़ते जा रहे हैं, इधर उधर उड़ा के चप्पलें फेंकी उधर जा रहे हैं, लोगों को फलांगते हुए उनके सरों के ऊपर गुजरते हुए धक्कम धुक्की, नथिंग लाइक दैट. बहुत तरीके से, डिग्निटी से, रिस्पेक्ट से, ये हुए आपके आदाब. ओके, व्हेन Somebody was asking about the forgetfulness wala, yani sajdae sahu ki conditions aur sajdae sahu kaise karna hai, kab karna hai. To uske bare mein main kuch chand cheeze batati hu aapko. When to perform the prostration of forgetfulness. Jab koi addition ho ya kuch subtraction omission ho ya aap doubt mein ho. Okay. Addition ki category mein kya aayega? Something from actions of prayer, yani kuch action of prayer mein kuch aapne additional kar diya. Okay,
समथिंग आउटसाइड द एक्शन ऑफ प्रेयर आपने कर दिया, यानी विद इन द एक्शंस ऑफ प्रेयर आपने कुछ किया हो, या आपने कुछ एडिशनल बाहर का एक्शन कुछ आपने कर दिया हो. उसके बाद ओमिशन, यानी आप कुछ भूल गए, ऑब्लिगेटरी एक्शन आप भूल गए, या आप पिलर्स को भूल गए, उसमें आपका सजदा सहू बनता है. डाउट्स, अगर आपको डाउट हो रहा है कि आप कोई पिलर भूल गए या आपकी कोई रका ऊपर नीचे हो गई है, दिस विल गो अंडर द कैटेगरी ऑफ डाउट. तो जब अगर आपने समझो ओमिशन कर दिया है कुछ, तो आप ओमिशन एंड इंक्रीज या डाउट, तो ओमिशन के अगर आपने कर दिया कुछ चीज आपने करना आप भूल गए, इफ द प्रोस्ट्रेशंस आर ड्यू टू एन ओमिशन ऑफर देम बिफोर तस्लीम, यानी बिफोर सलाम फेरने के आपने सजदे सहू करना है. अगर आपने कुछ इंक्रीज कर दिया, आपने कुछ ज्यादा कर दिया, ऑफर देम आफ्टर तस्लीम, यानी सजदा सहू आप सलाम के बाद करेंगे. मैं फिर रिपीट करती हूँ, अगर आप कुछ भूल गए, आपने कुछ कमी की, तो आप सजदा सहू बिफोर सलाम करेंगे, और अगर आपने कुछ ज्यादा कर दिया है तो आप सलाम के बाद सजदा सहू करेंगे. ओके, मेरा एक सवाल है जी. ये जो सजदा सहू, पहली बात तो मुझे ये समझ भी नहीं आया कि ये कैसे करना है. नहीं, इसका पूरा डिटेल, इसकी पोजीशनिंग, वो सब मैं इंशाल्लाह डालूंगी ग्रुप में, क्योंकि उसको कैसे, उसको नॉर्मल तरीके से, इट इज जस्ट एडिशनल टू सुजूद. सजदा सहू इज एडिशनल सुजूद, टू सुजूद. बट कौन सी कंडीशन में बिफोर सलाम एंड कौन सी कंडीशन में आफ्टर सलाम, वो हम अभी डिस्कस कर रहे हैं. कैसे करना है, कब करना है, वो हमने बताया ना कि अगर आपने एक एक्स्ट्रा कर लिया, या आप भूल गए, या आप डाउट में हो, ये तीन चीजें हैं. ओके, मैं और एक छोटे से सवाल पूछ लूं? पूछो. फॉर एग्जांपल, कभी कभी हम नमाज में होते हैं लेकिन एक रका सपोज मिस हो जाता है, या फिर यू नो कभी कभी वो होता है कि मैं पता नहीं, मुझे याद नहीं पड़ रहा कि मैंने वो एक रका पढ़ी है कि नहीं. आई मीन चार रका की जगह मैं तीन रका पढ़ी हूँ कि चार रका, मुझे समझ भी नहीं आता, अब क्या करूँ? इस कंडीशन में कहा गया है, इस कंडीशन में कहा गया है कि यू शुड, अगर समझो फॉर एग्जांपल यू आर डाउटिंग कि तुमने तीन पढ़ी है या चार पढ़ी है, तो तुम एडिशनल पढ़ लो. ओके, कमी नहीं करना, एडिशनल पढ़ लो, और फिर टू बी ऑन द सेफर साइड, टू बी, बिकॉज यू गो इन टू द टू कंडीशन नाउ, यू हैव ओमिटेड वन रका एंड यू आर इन डाउट, सो वट यू विल डू, यू विल एड, यानी आप खड़े हो जाओ, एक और एक रका आप कंप्लीट करो अपनी, और फिर उसके बाद सजदा सहू के लिए भी कर लो, तो आपका ये दोनों कवर्ड अप हो जाएगा. जी, जज़ाकअल्लाह खैर. भैया, आई हैव अ क्वेश्चन. श्योर श्योर, शूट. अगर हम समटाइम्स यू नो यू फॉरगेट टू डू रीड ताहिया टिल द सेकंड रकात, और फिर आप खड़े हो जाते हो और आपको थर्ड रकात में याद आता है कि आपने नहीं किया है, तो कैन आई डू इट इन द थर्ड रकात, कैन आई से अत्तहियातुल एंड देन प्रे द फोर्थ रकात? सी, इसमें ना तीन सिनेरियो है. आर यू इन आवर ग्रुप, जो हमारा अकीदा एंड फिक्का ग्रुप है, उसमें आप हो? Are you in that group? I am. Yes. Okay, sir. अभी just scroll up, because just recently I have put this पूरा इसका detail. No, that I have read. I have read, but I'm just talking about the sajda. वो कैसे करना? तो सजदा सहू आप बाद में आखिर में करेंगी ना, forgetfulness वाला. Okay. हाँ, forgetfulness वाला, यानी आप फिर वो doubt वाली category में चली गई ना, तो आप जो है एक तो जैसे अभी मैंने इसको बताया जाफरीन को कि जहां आपको लग रहा है कि आपने कुछ कमी की है, तो आप उसको एडिशनल आप कर दो. इट इज बेटर टू, यानी प्रे एडिशनल देन टू ओमिटेड. दूसरा ये कि सिंस यू अगेन गोइंग टू द डाउट कैटेगरी, डू द सजदा सहू आफ्टर दैट. ठीक है, लेकिन ये पर्टिकुलर जो आप बोले ना कि ये जो बीच में तशहुद का, उसमें वो तीन डिफरेंट सिनेरियोस है, तो वो डेफिनेटली आप पढ़ लें. हाँ, वो मैंने पढ़ा है कि अगर आप खड़े हो गए और आपको इमीडिएटली याद आ गया, तो यू कैन जस्ट सिट एंड डू दैट. आई हैव रेड. यस, आई वाज जस्ट टॉकिंग अबाउट द सजदा. ओके, हाँ, नहीं, सजदा सहू फिर आप के डाउट में आ गए ना, तो प्लीज आप उसमें जरूर सजदा सहू करें. ओके, खुशू इन सला. नाउ व्हाट इज खुशू इन सला? खुशू इज टू बी स्टिल, काम एंड रिलैक्स्ड. ओके, बहुत सुकून से, बिल्कुल रिलैक्स होके, एंड देन यू फोकस एंड यू कॉन्सेंट्रेट, एंड देन यू आर अवेयर दैट यू आर ऑफ अल्लाह सुभान व तआला प्रेजेंस में हो आप.
to help internalize and achieve khushu in your salah, ensure that the external aspects are there. Yani this is something which has got aapke hidden and apparent dono cheez ko reflect karega. Theek hai? As per Surah Al-Baqarah verse number 45, and seek help in patience and as-salah, the prayer, and truly it is extremely heavy and hard except for al-khashi'un. Yani unko ek title diya gaya hai ki it is only doable or it is only those category jo al-khashi'un honge, they will achieve this state of tranquility. Then from Surah Mominun, verses 1-2, successful indeed are the believers, those who offer their salah with all solemnity and full submissiveness. These are indeed the inheritors who shall inherit the Firdaus. They shall dwell therein forever. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, five prayers which Allah has made obligatory, whoever does wudu properly for them, prays them on time, does ruku properly, and has perfect khushu, it is a promise from Allah Azza wa Jal that he will be forgiven. But whoever does not do this has no such promise. If Allah wishes, he will forgive him, and if he wishes, he will punish them. This is reported in Abu Dawud and Sahih al-Jami. Now, जब हम इत्मीनान से वुदू कर रहे हैं, खुशु से नमाज कंप्लीट कर रहे हैं, पोस्चर्स पे अपना ध्यान दे रहे हैं, देन वी आर गेटिंग अ सिक्योरिटी फ्रॉम अल्लाह अज़्ज़ा वजल दैट वी विल हैव एन एंट्री इन पैराडाइज. तो दिस इज अ वेरी अश्योरिंग थिंग एंड अ वेरी मोटिवेटिंग एनकरेजिंग थिंग. सुभान अल्लाह, इट्स अ डायरेक्ट प्रॉमिस, इट्स लाइक अ कॉन्ट्रैक्ट. वी आर गेटिंग अ सिक्योरिटी फ्रॉम अल्लाह अज़्ज़ा वजल दैट वी हैव एन एंट्री टिकट बी इज़्न अल्लाह. सो ऑलवेज थिंक अबाउट इट व्हेन एवर यू स्टार्ट टू प्रे. आप ये पॉइंट्स ध्यान में रखेंगे. वेरली the servant prays a prayer of which nothing is written down for him except a 10th, 9th, 8th, 7th, 6th, 5th, 4th, 3rd, and 1/2 of it as the reward. Yani depending on how well we perform and how correctly and accurately we complete our salah, the ajr for it varies. Ab ye numbers diye gaye hain, lekin wo number ka hum logon ko, yani allahu alam, we don't have an account base for that, but this is just for our understanding that the ajr varies from person to person depending on how well they do it, how well they perform. Yani ye to bhi sahi baat hai ki 10 on 10 usi ko hi milega jiski Allah ke hisab se bilkul perfect salah hai, lekin different gradings batayi gayi hai as per this hadith. Khushu is to be still, calm and relaxed. Again I would say, what are the things you should do before you start your salah? Abhi ye chand points hai jo main aapke samne read out karti hu, which will help you to achieve khushu in salah. Okay, first is prepare for salah ahead of time. Yani it should not be the case ke azan ho gayi hai aur awwal waqt guzarte ja raha hai and then you are busy in your other, I would say, unimportant activities of dunya and you're forgetting the main purpose of your existence. So, jo bhi aap abhi to gadgets or technology ka zamana hai, download this pro Muslim or some azan time and things like that. You should know the time of each salah and you should prepare yourself beforehand. So, prepare for salah ahead of time. आप कोई भी एक्टिविटी करते हैं, लाइक अभी तो वी आर लॉकडाउन बट आई एम टॉकिंग इन जनरल, आप कहीं जा रहे हैं, आप कहीं आ रहे हैं, आप कोई मीटिंग ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, आप कोई भी चीज ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, चेक द टाइमिंग फॉर सलाह. आर यू गोइंग टू मिस योर टाइमिंग? आप अपना अव्वल टाइम तो नहीं मिस कर रहे हैं. यू हैव टू फर्स्ट गिव इम्पोर्टेंस टू योर सलाह, उसके ही इर्द गिर्द आपकी लाइफ रोटेट होनी चाहिए. सो प्रिपेयर फॉर योर सलाह अहेड ऑफ टाइम. Do not challenge your stomach and eat first. Yani us pe hadithe bhi hain ki agar khana garam hai to you have to pay attention to your food first. If you want to go to the washroom first. Ye cheeze hain taki aapko physically you won't be challenged. If you need to answer the call of nature, then do it first. Do not pray if you were overtaken by slumber or fatigue. Yani bilkul gunudgi aa rahi hai, neend ka ek bilkul galba aa raha hai. Go and take a nap and then come back. Because aap phir wo jaldi jaldi aap sujood karenge, which will make your salah invalid. So it is better you just take a short nap and then come back. Because you need, Allah just don't need your sujood. He needs your physical presence and spiritual presence and mental presence and that attachment and that focus.
make a thorough wudu enough time prior to your salah. Dress nicely for your salah. Ye humne kal bhi discuss kiya tha. Prepare your mind and prepare your body for it. Then select a place or spot where there will be less or no distractions. Aapko kisi bhi type ka distractions na ho, aisi jagah choose kare. Come early to your salah, whether at home or in the masjid. This is a very good quality. Race for the first row in order to have less distraction. Aapko pata hoga like ke first, I mean actually it's applicable for the males, but I'm just referring it since it's a point here. Ke race for the first row, because the best row for men is the first row and the best row for women is the last. And as it is for women, अपने घर के अंदर के कोने के अंदर के कोने के अंदर वाला जो कमरा या कोना है, that is the best spot for a woman. So just to let you know that this is the things for us as a woman. Come pray as close as possible to the imam. Again, that's for the men. Repeat the words of the adhan after the muazzin. We discussed this and I had posted the reply and response and dua after adhan. Pray your nafil salah, which is like before your fard, you're praying some sunnah and nawafils. In regards to that, jab aap masjid mein enter hote hain, so there is something called tahiyatul masjid. You can pray that. You can pray the sunnahs. After wudu, you can also make two sunnah salah for that. Uska bhi kafi ajar hai. Pray behind a sutra. We discussed, it is also one of the very important element to pray behind the sutra. Read some Quran, especially what you plan to recite in your salah. You should have a plan. Okay, agar ye itni rakate hain, to main ye salah. For example, if you are into memorizing Quran, then aap wo jo memorized portion hai, usme se apne at least minimum, yani you have to minimum read 3 to 4 verses. To jo aap memorize kar rahe, every raka you can recite that. Make some dua and dhikr. If praying in the masjid, don't talk too much with people until after salah is over. Again, these are the adab. Do not look around and get distracted in the masjid. Focus on this upcoming event, which is salah. If praying in congregation, straighten your lines for the salah. Make sure saf aapki bilkul achhi tarah se complete ho, no khala, nothing in between. Contemplate about the greatness of whom you are standing before. Imagine who are you going to face. Who is going to look at you right now? Kaun aapse mutawajjih hone wala hai? Ye soch kar, bilkul conscious hoke. Remember the Salaf and how they performed their Salah. Because this Salafus Salihin and all these scholars and the Tab Tabain and the previous predecessors, what they used to do to bring that khushu. Yani itna focus unka hota tha. How they used to achieve that stage of ihsan. Contemplate over the excellence and virtues of khushu. And remember to consider this as your final Salah. Yani एक और एक चीज आप हमेशा अपने जहन में रखें, हमें बिल्कुल नहीं पता हमारी जिंदगी और मौत के बारे में. Nobody knows except Allah. आप जब भी सलाह पढ़ें, जब भी दुआ करें, जब भी आप उस पोजीशन में हो, जस्ट इमेजिन मे बी दिस इज योर लास्ट सलाह. तो फिर वो जैसा दिल में कैफियत आती है ना, वो एक टोटली डिफरेंट लेवल की कैफियत है. सो इमेजिन दिस. नाउ ऑल दिस पॉइंट्स दैट वी डिस्कस्ड इज इन रिगार्ड्स टू योर how you can bring that khushu and the focus during your salah. These are just kind of steps. Okay. When we are saying contemplate, now for example, if you contemplate over the word Allahu Akbar while raising your hands up, you are throwing everything behind your back and you are only focusing. You are submitting. Okay, you are submitting to your Lord. So focus on your salah. Considering the status of ihsan, pray as if you see Allah. If not, then that as He sees you. Fold your hands, your eyes down in humility. You're putting yourself in a position of humbleness. Yani aap aise chest ekdam bahar karke aur seena taan ke aur aise nahi. Aap aise jaise hota hai na ki bilkul aap miskeen mazloom slave ho. You're standing in front of your Lord, your owner, your creator. बिल्कुल झुक के आजिजी की हालत जैसे, बिल्कुल आप जो है ना, आपकी जो कंडीशन है, यानी you are just folding your hands and you're standing in front of him. Observe the sunnah and the correct way of salah. Bring tranquility to your salah and slow down the pace of your recitation. यानी fast fast जल्दबाजी में नहीं पढ़ना है, सुकून से, अच्छी तजवीद, मखारिज, तरतील से. Start with commencing your dua.
इफ यू नो द मीनिंग इट इज फंटेस्टिक, यानी अगर आप उसका तर्जुमा जानते हैं तो आपके लिए एक अलग लेवल हो जाएगा. ट्राई टू अंडरस्टैंड, ट्राई टू फील द वर्ड्स एंड द मीनिंग्स बिहाइंड इट. ब्यूटिफाई द कुरान विद योर वॉइस. ओके, आप वही यानी खूबसूरत तब्दील के साथ अच्छे हुस्न कीरत करें. बट अगेन एग्जैजरेशन नहीं, पता चले सिंगिंग के तरफ पहुंच गया, ऐसा नहीं हो. देर इज अ लिमिट एज टू हाउ फार यू कैन ब्यूटिफाई योर वॉइस. रिमेंबर दैट अल्लाह आंसर्स यू एज यू रिसाइट द फातिहा. दिस ऑल्सो आई नीड टू सेंड यू व्हाट्स द रिस्पॉन्स ऑफ फातिहा. ओके, सेवर द स्वीटनेस ऑफ ईच पोजिशन इन सलाह. आप एक एक पोजिशन की लज्जत लें. अज़कार ऑफ सलाह, लर्न मोर देन जस्ट वन. Never look around up and down. Never let the designs of the prayer rug distract you. ज़्यादातर कोशिश करें कि मुसल्ला या सज्जादा जो है वो प्लेन हो. Too much strong designs और ये वो आपको डिस्ट्रैक्ट कर सकते हैं, तो keep it simple. Strive when overwhelmed with yawning. अगर जब भी आपको yawning आ रही होगी तो उसको suppress करें, दांतों से एकदम tight अपने उसको आने ना दें. Make loads of dua, specially in sujood and before taslim. सवाल थे. नो प्रॉब्लम, पूछे. ये जो आपने बोला ना सुजूद में दुआ करना और ड्यूरिंग सलाह, हम फर्ज सलाह के दौरान हम ये कर सकते हैं? हाँ, फर्ज सलाह के दौरान भी कर सकते हैं. बिकॉज यू आर नॉट रीडिंग एनीथिंग आउटसाइड कुरान एंड आउटसाइड द मसनून दुआ. अपनी लैंग्वेज में अपनी उसमें नहीं आप कर रहे हैं ये. आप फर्ज, सुन्ना, नवाफिल सब में आप ये दुआ का जो सिलसिला है ना, यू कैन डू इट. जी, लेकिन जैसे मैंने आपको बताया ना कि सुजूद के दौरान ओनली मसनून एंड तशहुद में मसनून एंड कुरान. ओके, जज़ाकल्लाह. ऑलराइट, ओके. मींस रिक्वायर्ड आफ्टर द सलाह. डू नॉट मूव फ्रॉम योर पोजीशन राइट अवे. सुनना क्या है? सुनना ये है कि आप बैठ के तस्बीह करें. ओके, बिकॉज देयर इज अ हदीथ व्हिच स्टेट्स दैट एंजल्स मेक दुआ फॉर यू अंटिल यू मूव फ्रॉम योर पोजीशन और ब्रेक द वुदू. तो जल्दी जल्दी सलाम फेरो और खटक खटक उठ गए, ऐसा नहीं करना है. बैठ के सुकून से सलाह के बाद के पता है आपको अस्कार है, वो अस्कार आप करें. इफ यू आर नॉट अवेयर ऑफ दिस अस्कार बाद सलाह, आई विल शेयर दैट एज वेल. बट सुकून से बैठ के अस्कार बाद सलाह करना है एंड यू हैव टू मेक दुआ ताकि आपको वो जो बरका है, बरका ऑफ एंजल्स मेकिंग दुआ फॉर यू, वट एवर दुआ यू आर मेकिंग फॉर योर ब्रदर्स, उसका आपको फायदा मिले. डू योर तस्बी, डू योर दिक्र एंड दुआ, रिव्यू योर सलाह एंड इवेल्युएट योर सेल्फ, प्रे योर नफल सलाह, लुक फॉरवर्ड फॉर द नेक्स्ट सलाह. यानी आपको जो है एक सलाह होने के बाद अगली सलाह का इंतजार होना चाहिए. तो ये हो गई आपकी मींस रिक्वायर्ड आफ्टर द सलाह. ओके, द पोस्ट सलाह दिक्र जिसके बारे में बात कर रहे थे उसकी हदीत गोज लाइक दिस. अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु नरेट्स द मैसेंजर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड हूएवर ग्लोरीफाइज अल्लाह एट द एंड ऑफ एवरी सलाह 33 टाइम्स सुभान अल्लाह एंड प्रेजेस अल्लाह 33 टाइम्स अल्हम्दुलिल्लाह and utters the word of greatness 33 times Allahu Akbar, that is 99. Then completes it with 100 saying, La ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, wa huwa ala kulli shayin qadir. There is no God but Allah alone who has no partner. To him belongs the kingdom, to him praise is due, and he is the omnipotent. His shortcomings will be forgiven, even if it is as large as the froth in the sea. Yani ab aap soche, jo समुद्र के ऊपर झाग है, अगर उतना भी अगर उसकी शॉर्टकमिंग्स है, इंशाल्लाह दोस शॉर्टकमिंग्स विल बी फॉरगिवन. यानी कितना छोटा सा अमल है और अजर देखें कितना बड़ा है. सो वी हैव टू बी श्योर अबाउट इट. हमें जो है ना नॉलेज होनी चाहिए कि हम जो एक्शंस कर रहे हैं उसका हमारे लिए क्या अजर है, क्या बेनिफिट्स है, और वो चीजें हम अल्लाह से होप रखना है, हमें तवक्को रखना है, उसमें बिलीव करना है कि हमें इंशाल्लाह वी आर डूइंग दिस एंड दिस इज इन स्टोर फॉर अस. और बिल्कुल खुशू के साथ आपने अच्छी फोकस एंड कंसंट्रेशन के साथ वो अमल करते जाना एंड देन मेक इट अ हैबिट. नॉट जस्ट कि आज आपने आपका ईमान का लेवल हाई है तो आपने कर लिया, कल आप भूल गए, परसों आप कर रहे हो, ऐसे नहीं.
भले एक छोटी सी बीड हो मगर वो कंसिस्टेंट होती है तो वो अल्लाह को बहुत ज्यादा प्लीज करती है, रादर देन समथिंग कि आप एक दिन बहुत ज्यादा कर लें दूसरे दिन आप बिल्कुल कुछ ना करें, ऐसा ना करें. मेक इट अ हैबिट, इट इज अ कंसिस्टेंट परसिस्टेंट एफर्ट. ओके. इंटेंशन, इट इज अ डिटर्मिनेशन इन द हार्ट दैट यू आर परफॉर्मिंग अ पर्टिकुलर सला नॉट टू बी अटर्ड. यानी जो हम लोग एक जमाने में नियत किया करते थे, मैं नियत करती हूँ चार रकात नमाज सुन्नत अल्लाह के वास्ते कब क़िबले की तरफ फेस एंड ऑल दैट, दैट इज इनकरेक्ट. निया इज डन और इट इज नॉट टू बी अटर्ड बट इट इज अ मैटर ऑफ हार्ट. ठीक है. फेसिंग द क़िबला, रेज योर हैंड्स टू द लेवल ऑफ शोल्डर और ईयर लोब्स एंड से अल्लाहु अकबर. देन प्लेसिंग योर राइट हैंड ओवर द लेफ्ट ऑन द चेस्ट, लुकिंग एट द प्लेस ऑफ प्रोस्ट्रेशन विदाउट लोवरिंग योर हेड. यानी हेड आप, मैंने आपको कहा ना, ऊपर जाएगा ना नीचे जाएगा, स्ट्रेट पोजिशन होगी आपकी नेक और सर्वाइकल और बैक की स्पाइन, एंड आपकी आंखें भी बंद नहीं होंगी. उसके बाद आप जो ओपनिंग इन्वोकेशन फॉर सलाह है जिसे हम सना भी कहते हैं, सुभानक अल्लाहुम्मा बिहमदिका तबारक अस्मका व तआला जद्दुका वला इलाहा गैरुक, ओ अल्लाह आई डिक्लेयर यू फार रिमूव फ्रॉम ऑल इम्परफेक्शन एंड दैट यू डिजर्व ऑल प्रेज, ब्लेस्ड इज योर नेम, योर मेजेस्टी ग्लोरी एंड माइट इज एग्जॉल्टेड एंड देयर इज नो ट्रू गॉड वर्दी ऑफ वर्शिप एक्सेप्ट यू. ऑलराइट. फिर उसके बाद सूरह अल-फातिहा चलती है, must be recited in every rak'ah. And then phir aap jo hai continuously apna dusre jo aapko pata hai ki like we are reciting the other surahs and other verses of the Quran. Okay. Aap iske pehle yani aapne jab sana padha na, sana ke baad before surah fatiha ताउज और तस्मिया भी होना है. मानी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम एंड बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम एंड देन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. और फिर एंड पे हर एक वर्ड्स पे मैंने आपको कहा कि थोड़ा सा पॉज लेते हुए आराम आराम से तहमुल से एंड देन एंड पे आमीन. ऑलराइट. उसके बाद यानी यू रिसाइट योर वर्सेस एंड देन आप जा रहे हैं रुकू में. रेज द हैंड एज वी हैव डिस्क्राइब प्रीवियसली, अल्लाह अकबर करके आप गए बोइंग पोजीशन पे. पुट द हैंड्स ऑन द नीज एंड ग्रैब देम विद योर पाम्स, एल्बोज अवे फ्रॉम योर साइड्स एंड बैक स्ट्रेट विद हेड लेवल्ड विद योर बैक. यानी जब आपने अपने पाम से अपने घुटनों को पकड़ लिया लाइटली, आपके एल्बोज चिपक नहीं रहे साइड में है खुले हुए, आपकी बैक बिल्कुल फ्लैटेंड हो गई, आपका जो नेक है और हेड है वो एक लेवल में आ जाएगा. एंड आप सुभान रब्बिल आज़िम 3 times पढ़ रहे हैं. दिस इज अगेन आप अल्लाह की हम्द सना कर रहे हैं. फार रिमूव फ्रॉम एवरी इम्परफेक्शन इज माई लॉर्ड द ग्रेट. फिर आप दोबारा से क़याम में आ गए, खड़े हो गए, आपने वो किया, अगेन यू हैव डन द रेजिंग योर हैंड की तकबीर आपने की दोबारा से एंड देन समी अल्लाह लिमन हमीदा वाइल यू आर स्टैंडिंग अगेन, अल्लाह हियर्स द वन हु प्रेज़ेस हिम, रब्बना व लकल हम्द, ओ आवर रब लॉर्ड ऑल द प्रेज़ेस ड्यू टू यू. एंड देन फिर आप सुजूद में जाने वाली पोजिशन करेंगे. इसमें भी काफी सारी दुआएं हैं बिफोर यू रेज अप एंड देन उसके भी रिलेटेड एक हदीत है. वो सारा कुछ हम लोग यानी वी ऑल नो ऑल दिस, वी कंटिन्यूसली डू दैट, सो आई एम नॉट गोइंग टू रीड दिस आउट, बट आई वुड लाइक टू टेक एनी क्वेश्चंस इफ यू हैव अब तक के जो हमने कवर अप किया है. The method of prayer या एक वो जो book है as the prescribed book as you see the prophet praying, उसकी एक PDF है, inshallah I'll try to share that. तो आप लोग एक बार उसको जरूर check करें. And what I would suggest is कि there are different types of duas during bowing, during sujood and things like that. तो आप उसको एक बार उसमें से choose कर लें and memorize those dua. So I'll put the PDF. Prophet's prayer ki. Okay. We have a minute for 9. If there is any question. Any question in what we have covered so far? Yeah, can I just ask a question, please? Please ask the number. Yeah. This, suppose you have any personal dua to be made in your own language, like there are so many things you want to ask for. So at what point of time do we, because not during salah, this personal dua jo apni language mein hai na,
नॉट ड्यूरिंग द सलाह बिकॉज देन वी कैनॉट चेंज द फॉर्मेट ना दैट यू कैन मेक सी दुआ का जो जैसे मैंने आपको बताया ना जैसे अजान और इकामा के बीच में बारिश हो रही है तहज्जुद का वक्त है फ्राइडे का जो लास्ट पार्ट ऑफ असर है देर आर मेनी एम्पल ऑफ दोज मोमेंट्स वेर यू कैन प्रे राइट नाउ वी आर ओनली कॉन्सेंट्रेटिंग ऑन दिस सलाह उसके बीच में हम लोग कोई अपनी लैंग्वेज में और अपनी उसमें नहीं करेंगे एंड वन ऑफ माई पर्सनल ओपिनियन आई विल टेल यू सनोबर आई यूज टू हैव अ लिस्ट ऑफ लॉट ऑफ ऑफकोर्स वी ह्यूमन वी हैव लॉट ऑफ पर्सनल दुआज राइट बट द टाइम वेन आई हैव स्टार्टेड ट्रांसलेटिंग द कुरानिक एंड मसनून दुआ एंड नोइंग what does those terminology mean believe me mujhe aisa lagta hai ki hum log jo apni language mein dua karte hai na it is maybe only 0.01% but those dua like for example I'll tell you allahumma inni as'alukal afia afia contains everything that you can imagine okay yani ye jo rabbana atina fid dunya hasanatan fil akhirati hasanatan qina adhaban it contains everything allahumma inni as'alukal ilman afia rizqan tayyiban amalan mutaqabbala it contains everything subhanallah to hum logon ki jo hum log jo ek do aisi छुटपुट दुआएं जो हमारी होती है ना इट हैज इट इज वेरी इनसिग्निफिकेंट व्हेन यू नो द एक्चुअल मीनिंग और जो अल्लाह ताला ने कुरान में मेंशन की है उससे बेटर दुआ नहीं हो सकती जो हमारे प्रोफेट्स ने दुआ किए हैं उससे बेटर दुआ नहीं हो सकती जो हमारे मैसेंजर ने हमको सिखाए हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे बेटर दुआ नहीं हो सकती आई मीन दिस इज माई पर्सनल ओपिनियन ओके यू हैव योर ओन थिंग टू डू लेकिन दिस वंस यू अंडरस्टैंड द मैग्नानिमिटी ऑफ दोज दुआज यू विल फॉरगेट अबाउट योर दुआ एग्जैक्टली Yes, Salma. Salam. Waalaikum assalam. Waalaikum assalam. I was thinking ये वितर में जो सब मौलाना लोग जो दुआ करते हैं अपनी लैंग्वेज में, I mean Arabic में, but it's just general about you know नाम. वो दुआ कुनूत है ना. वो देखें वो जो है when we are doing it in jama. इमाम का जो है एक तरीका है और वो दुआ कुनूत करके वो जो related of the because it's an इज्तमाई दुआ for the current affairs. So that is something. It's a part of sunnah, but वो चीज़ हम लोग यानी हम लोग की कहाँ तक खत्म होती है वितर में हम लोग दुआएं कुनूत पढ़ते हैं and that is where it ends. ये हमारी individual personal दुआ है ना but congregation के rules के हिसाब से that is the valid one. अच्छा तो वो वैसा हुआ था according to sunnah. हाँ वो तो है it is a prescribed form. It is a prescribed form. Okay. You are supposed to do that. सही हेलो जी जी हुस्ना बोले अस्सलाम वालेकुम नसरीन यू हैड मेंशनड अबाउट यू नो व्हेन द इमाम ही फॉरगेट्स समथिंग एंड द मेल मेंबर्स दे से सुभान अल्लाह टू अलर्ट हिम दैट ही हैज एंड द लेडीज दैट इज इन द लेडीज सेक्शन दे विल क्लैप हैंड्स लाइक दैट लाइक आई एम जस्ट आस्किंग बिकॉज़ अभी घर में जो पढ़ रहे हैं जमात में तो लाइक दिस इज हाउ यू विल ही हाउ विल आई एड आई नॉट मेक हिम नो दैट ही हैज मिस्ड समथिंग यानी you are talking right now the current scenario if your husband is current scenario like yes अभी घर में हम लोग जमात में पढ़ रहे हैं ना तो if he tends to miss one of the rakat or something you know yeah then do we say subhanallah or clap hands no subhanallah is for the men for female it is clapping yeah. But then again Misna, that is like something why the females are clapping because udhar aadmiyon ki jo jamaat hoti hai unko aurat ki awaaz nahi pahunche lekin yahan par it's a different scenario tum ghar mein ho ghar mein koi non mahram hai nahi yes okay I'll still check this because abhi tum ghar mein ho so do you have to say subhanallah or you just have to clap I will check it again but ye meri apni soch hai but inshallah I will check this for you huh You still have to say Subhanallah or you have to clap. Home scenario, you know? Yes. I will check that, huh? Inshallah. Yes. Thank you. No problem. हाँ जी. बाकी everything is clear. I have taken the points जो जो मुझे group में डालने Inshallah. But I would just urge you all to go through whatever I am sharing in the group because that is pertaining to this lecture. Yani, abhi hum jo discuss kar rahe hain ek ghante mein, of course that is not enough. You know very well I am not reciting all the hadith. फिक की हर एक चैप्टर की एन नंबर ऑफ हदीसें होती है मिनिमम 10 टू 15 वी आर नॉट रीडिंग दैट आई हैव लेफ्ट इट ऑन यू एज एन अमाना टू रीड इट फ्रॉम दैट लिंक व्हिच आई हैड गिवन यू फ्रॉम बुलुगुल मराम सो दैट इज वन होमवर्क दैट यू हैव टू डू सेकंड होमवर्क इज मेमोराइजिंग सर्टेन दुआज उसके बाद आज का जो आपका होमवर्क है कि आई वांट यू ऑल टू मेमोराइज इंशाल्लाह आई विल शेयर द अस्कार बाद सला दैट यू हैव टू मेमोराइज एंड मेक इट अ हैबिट दैट आफ्टर एवरी सला यू डू दैट इंशाल्लाह बहुत इमेंस उसका अजर है तीसरा ये कि जो जो हम लोग रिलेटेड
इसके जो सवाल और क्लैरिफिकेशन इन टर्म्स ऑफ सम ग्राफिक्स और सम फोटोज और सम फर्दर मोर हदीथ एंड कुरानिक वर्सेस दैट आई पुट इन द ग्रुप, वो भी आपको पढ़ना है. बिकॉज ये सब्जेक्ट्स जो है ये बहुत वास्ट है. आई हैव ट्राइड टू समराइज एंड सिंप्लीफाई एज मच एज पॉसिबल, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप लोग जो है शॉर्टकट का शॉर्टकट करें. इसलिए थोड़ी सी मेहनत आप लोगों को करनी पड़ेगी. तो दिस इज द प्रॉमिस एंड अमाना दैट आई हैव टू यानी एनफोर्स कि आप लोग ये काम करेंगे. ठीक है, इंशाअल्लाह. एंड टुमारो वी आर हैविंग क्लास फ्रॉम 8 to 9. And then Saturday से हम लोग जैसे रमदान इंशाल्लाह will commence from Friday most probably. तो इंशाल्लाह हम Saturday से फिर जैसे मैंने दोपहर का time डाला था, we are having Quran tafsir of Surah Al Baqarah and Juz Amma. And then हमारी classes का time हमने 2 to 3 डाला है. तो see how you can manage it. I know बहुत awkward हो जाता है दोपहर का time, resting time है या iftari preparation time है, अल्लाह आलम. But we have to do it. I don't want to discontinue. I don't want to lose the momentum. We want to finish this inshallah together. So please hang in and cooperate and try as much as you can adjust. If not, then recordings will be made available inshallah. Okay? Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakillahu khair guys. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khair.